पिन्नू राम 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 राम। ठीक है ठीक है बढ़िया बढ़िया। बोलो वैसा एक वसीत दुख लाए रे वाह बड़ी दे बढ़िया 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 बड़ी दे यार आदमी है पजामा से दुख लाग रही है यार मस्त लग रही है। ठीक है भाई ठीक ठीक। कितना को है 300 रुपया 300 बहुत महंगो थे भाई जी बहुत महंगो है ना रेंट थे पैसा उठा देते थे पैसा उठा देते थे। हाँ कोई बात नहीं भाई जी ठीक है। Malsisar यार मेरा बोल कहीं टूम जाम इसको रखने पिन्नू काल थाल बापू तने गाल बेल क्या काटा लाग रहे हो क्या रोला कर रहे हो बोल बापू ये गाल कट बाबू ने बात की होगी तो बात तो बता मैं जान लाग रहे तो लोटा की ठोकर लाग लोटा ढुड़को बोल बापू गाल कट लगा तो पागल है तू दांत क्यों काटेगा बार-बार कमाई नहीं चल देख अरे आता था मेरे यार आता था मेरे आंसू चल एक काम कर अपन चल अपन अरे बरं चल चहा पिण चला का अजय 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 राम राम जी हाँ कदो कद क्या अच्छा दाग कद लगा छियो हैं शाम का दाग लगाओगे आ जाओ ठीक है वाह साडू की मां मर गई पर दाग में चाल क्या ठीक है जी ठीक है पूंछा साहब ठीक है आगले की मां मर गई तो दांत काट है आगले रोन ला रहे थे अच्छे हा चीनी तो गेरी को नहीं हुआ है चीनी स्वाद ही को नहीं आ रही भाई जी चीनी को नहीं स्वाद ही को नहीं आ रही चलेगी बोली चलेगी नहीं है कि बात है क्या सारा असले चलेगी अच्छी मजाक कर रहा है यार मेरे साथ मतलब नहीं आ रही ठीक है खाली भैंस का करंट लाग गयो वो चिपके मर गई यार हैं भैंस मर गई अरे कल परसों तो ले आया 1 लाख रुपए की ले आया दांत का कट लगा भैंस मर गई तेरी भैंस मर गया तू कोरे में मार गया